अरे बच्चे, मुझे मेरे चश्मे के बिना कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। क्या तुम्हें तुम्हारी चॉकलेट दिख रही है? बच्चा मुस्कुराता है और बोलता है, नहीं, वो तो मैं खा गया, लेकिन आपको नया चश्मा दिला दे। तोता गुस्से होकर पत्ते वाला चश्मा पहनता है और एक कीचड़ भरे गड्ढे में गिर जाता है। तोता गुस्से से चिल्लाता है, मैं इंजीनियर हूँ, इंजीनियर। बच्चा जोर से हंसता है, इंजीनियर हो तो फ्लाइंग कार बनाओ, चॉकलेट छोड़ दो। हंसी हंसी में उड़ जाते हैं। बच्चा तोते की पीठ पर बैठा होता है और तोता ऑटो पायलट बोलकर पेड़ से टकरा जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो तोते और बच्चे के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।